गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। पिछली कक्षा में हमने पढ़ा था कि नेहा को जो अलार्म घड़ी थी नेहा की वो गिर गई। फिर उसे चिरपी बर्ड ने जगाया, अब वो भी नहीं रहा। तो क्या हुआ, हम लोग पढ़ रहे थे यहाँ नरेटर कह रहे हैं इवन दिस विश ऑफ नेहा कम्स ट्रू। नेहा की वो विश भी पूरी हो गई। द नेक्स्ट मॉर्निंग देर इज नॉट ओनली नो अलार्म क्लॉक, देर आर नो बर्ड्स आइदर। न तो अलार्म घड़ी रही, ना वो चिड़ियाँ रही, बट देर इज समवन एल्स हु डज नॉट वांट हर टू मिस द स्कूल बस। कुछ और चीज़ है जो नहीं चाहता था कि नेहा की बस मिस हो, उसे स्कूल में लेट हो। कैन यू गैस हु इट इज? पिछले कक्षा में मैंने बताया था कि आप जो है क्या अनुमान लगा सकते हैं वो कौन है। उसका जवाब है द बिग ब्राइट सन। द बिग ब्राइट सन, द बिग ब्राइट सन यहाँ लिखा है। द बिग ब्राइट सन ही फिल्स नेहाज रूम विथ अ वार्म स्माइल। एक गर्मी के साथ सूरज की रोशनी नेहा के घर के अंदर आती है और नेहा को जगा जाती है। अब अगला पेज, आज हम दूसरा पेज पढ़ेंगे। इतना तक हम लोग पढ़ लिए थे उस दिन, आज दूसरा पेज पढ़ेंगे। आज हमारा पेज नंबर 8 ये पेज पढ़ेंगे। इसमें क्या लिखा है थोड़ा सा देखें हम लोग। ये है ओह माई आईज। नेहा बोलती है ओह माई आईज, नाउ इट्स द सन वेकिंग मी अप, व्हाई कांट ही लेट मी बी। ओह माई आईज, नाउ इट्स द सन वेकिंग मी अप, व्हाई कांट लेट मी बी। ओह मेरी आँखें, आज ये हमें ये जो सूरज है वो हमें जगा रही है। सूरज से हम जग रहे हैं, सूरज की रोशनी से। व्हाई कांट ही लेट मी बी, वो मुझे क्यों देर नहीं होने दे रही है। क्यों नहीं, यानी देर नहीं होने दे रही मतलब देर तक सोने क्यों नहीं दे रही है। अब नरेटर कहते हैं, नरेटर, ये यहाँ पे नरेटर, इवन दिस विश ऑफ नेहाज कम्स ट्रू। यह विश भी नेहा का पूरा हो जाता है। ये विश भी, घड़ी भी गिर गई, वो विश भी पूरा हो गया। चिड़ियाँ भी चली गई, वो विश भी पूरा हो गया। फिर वो सन भी ये आज के बाद उसे नहीं दिखा, क्योंकि नेक्स्ट मॉर्निंग द सन इज बिहाइंड द क्लाउड। अगला दिन क्या हुआ, सन जो है, सूरज जो है बादलों के पीछे छिप गया। क्लाउड मीन्स बादल, बादलों के पीछे छिप गया, यानी कि यह विश भी नेहा का पूरा हो गया। सो नेहा snores till she hears her mother's voice। नेहा सोती रही खर्राटे मार करके। खर्राटे, snores मीन्स खर्राटा मारना। कुछ लोग इस तरह सोते हैं, इसे कहते खर्राटा मार के सोना, snores। तो नेहा खर्राटे मार के सोती रही, कब तक, जब तक कि उसकी माँ की आवाज़ नहीं आई। उसकी माँ की आवाज़ आती है, उसकी माँ उसे जगाती है। देखिए यहाँ पर है मदर वेक अप स्लीपी हेड, वेक अप स्लीपी हेड, यू विल मिस द बस। उठो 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 उठो, तुम नींद में हो, तुम अपनी जो स्कूल की बस है वो भूल सकते हो, छूट सकती है तुम्हारी गाड़ी, जल्दी से उठो। नेहा कहते ओह नो, व्हाई डज मदर हैव टू वेक मी अप। नेहा कहते ओह नो, अरे अरे नहीं, व्हाई डज मदर हैव टू वेक मी अप, क्यों मेरी माँ मुझे जगा रही है। अब नरेटर, अब जो ये स्टोरी टेलर है वो अपना कथन यहाँ रखते हैं। वो क्या कहते हैं यहाँ पे वो देख लीजिए। नरेटर यहाँ पे, नरेटर ये यहाँ से क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं देयर इज नो एस्केप नाउ। एस्केप मीन्स होता है बच के निकलना। अब नेहा को बच के निकलने के लिए कोई रास्ता नहीं बचा था। देयर इज नो एस्केप नाउ, नेहा गेट्स अप, नेहा उठी, एंड गेट्स रेडी, और वो तैयार हो गई
कैन यू इमेजिन, क्या आप कल्पना कर सकते हो, क्या तुम कल्पना कर सकते हो। व्हाट हैपन नेक्स्ट डे, व्हाट हैपेंस द नेक्स्ट डे, अगला दिन क्या हुआ होगा, क्या तुम ऐसा सोच सकते हो अगला दिन क्या हुआ होगा। नेहा wakes up with a start, her watch says it is 6 o'clock, she calls out to her mother। तो अगले दिन क्या हो सकता है, क्या हुआ होगा, यह आप अनुमान लगाइए। व्हाट हैपेंस द नेक्स्ट डे, नेहा wakes up with a start, नेहा उठी, हर वॉच सेज इट इज़ 6 o'clock, उसकी घड़ी बोलती है यह 6 बज रहा है। सी कॉल्स आउट टू हर मदर, वो अपनी माँ को बुलाती है। नेहा, माँ हु वोक मी अप टुडे, कौन मुझे जगाया है। अगला पेज, अगला पेज। मदर, नरेटर कहते हैं मदर स्माइल, माँ हंसती है। मदर, हु एल्स, यू ऑफ कोर्स, का तुम्हें कौन जगाएगा, तुम खुद जगी हो। नेहा, बट आई वॉज स्लीपिंग, हाउ कुड आई, लेकिन माँ मैं तो सो रही थी, मैं कैसे जग सकती हूँ खुद से। तो मदर कहती है, मदर यहाँ से ये यहाँ से, नाउ टेल मी व्हाई डू यू ईट योर लंच एवरी डे एट 1 in the afternoon, तुम बताओ नेहा, व्हाई डू यू ईट, क्यों तुम भोजन करते हो, अपना भोजन करते हो एवरी डे, प्रत्येक दिन, एट 1 time in आफ्टरनून, आफ्टरनून में तुम क्यों भोजन करती हो। नेहा कहती आई फील हंग्री, क्योंकि मुझे भूख लगती है, इसीलिए मैं उस समय भोजन करती हूँ। फिर मदर बोलती है, व्हाई डू यू स्लीप एट 9 every night, तुम 9 बजे रात को क्यों सोती हो। तो नेहा कहती बिकॉज आई फील स्लीपी, क्योंकि मुझे नींद आती है। मदर कहती है देयर इज ए क्लॉक इनसाइड, देयर इज ए क्लॉक इनसाइड यू विच टेल्स यू व्हेन टू ईट, व्हेन टू स्लीप एंड व्हेन टू वेक अप, तुम्हारे दिमाग में एक घड़ी है, यानी अंदर में, तुम्हारे अंदर एक घड़ी है, हर आदमी के अंदर एक घड़ी होता है। जब एग्ज़ाम होता है हमारा तो हम लोग कैसे जग जाते हैं टाइम से, आप कितना भी लेट सोइए समय से ही जगिएगा। एग्ज़ाम के दिन वो बिना घड़ी का कैसे हो जाता है, क्योंकि हमारे अंदर की जो घड़ी है वो उस तरह से सेटिंग हो जाती है कि हमें टाइम से उस दिन जगा देती है, या हमें कोई काम रहता है सुबह में बहुत ज़रूरी काम, तो हम यूँ ही जग जाते हैं। तो मदर कहती है देयर इज ए क्लॉक, देयर इज ए क्लॉक, यहाँ है देयर इज ए क्लॉक, ये देयर इज ए क्लॉक इनसाइड यू, तुम्हारे अंदर एक घड़ी है, विच टेल्स यू, जो तुम्हें बताती है, व्हेन टू ईट, कब खाना है, व्हेन टू स्लीप, कब सोना है, एंड व्हेन टू वेक अप, कब जगना है। नेहा, ओहो आई बेटर रश नाउ, आई डोंट वांट टू मिस द बस, ओह अब मैं दौड़ कर तेजी से जाऊंगी, मैं बस नहीं छोड़ना चाहती। मदर कहती रिलैक्स, आराम से रहो, टुडे इज संडे, क्योंकि आज रविवार है। नेहा कहते हो, बस आज के लिए इतना ही, आज चैप्टर ये फिनिश हो गया है। फिनिश मतलब अर्थ हम जान लिए, अब क्वेश्चन आंसर रहा है, कल हम क्वेश्चन आंसर करेंगे इसका। आप बच्चों क्वेश्चन आंसर की तैयारी करेंगे और कल मैं इस विषय में क्वेश्चन आंसर करूँगा। धन्यवाद।